जादू है इसका सब पर, हर शख्स है बुरा, हर दिल पे राज इसका, उर्दू है इसका नाम, उर्दू है इसका नाम। उर्दू, perhaps the most beautiful language in the world. Urdu poetry, perhaps the most beautiful representation of Urdu. Urdu hai iska naam.com ki koshish hai ki Urdu shayari aur Urdu shayar aapke zehnon mein zinda rahe. Isiliye Urdu hai iska naam.com har roz aap tak pahunchata hai ek ghazal. Aaiye sunte hain aaj ki ghazal janab Ambar Kharbanda ki awaaz mein. Aaj ke shayar hain janab Ajit Singh Hasrat. मतला हाजिर करता हूँ हसरत साहब की गजल का। अगर फकीर से मिलना है तो संभल पहले, अमीर बन के न जा, पैरहन बदल पहले। पैरहन यानी पोशाक। अगर फकीर से मिलना है तो संभल पहले, अमीर बन के न जा, पैरहन बदल पहले। सलाम कहने को आएगी खुद ब खुद मंजिल, सलाम कहने को आएगी खुद ब खुद मंजिल। मोहब्बतों के कठिन रास्तों पे चल पहले, सलाम कहने को आएगी खुद ब खुद मंजिल। मोहब्बतों के कठिन रास्तों पे चल पहले। और जटाएं कांच के बूंदे तो खूब हैं, लेकिन जटाएं कांच के बूंदे तो खूब हैं, लेकिन तू ख्वाहिशों पे भी जोगी भभूत मल पहले, तू ख्वाहिशों पे भी जोगी भभूत मल पहले। शुमार तेरा भी होगा कमाल वालों में, शुमार यानी गिनती, शुमार तेरा भी होगा कमाल वालों में। किसी कमाल के सांचे में तू भी ढल पहले, किसी कमाल के सांचे में तू भी ढल पहले। तेरे पयाम ही से सुर्ख हो गया है बदन, पयाम यानी मैसेज संदेश। तेरे पयाम ही से सुर्ख हो गया है बदन, कि मैं पड़ा ही नहीं खिल उठे कंवल पहले, कि मैं पड़ा ही नहीं खिल उठे कंवल पहले। सुखनवरों की रियाजत पे फिर गया पानी, सुखनवरों की रियाजत पे फिर गया पानी। सुनाई शोख निगाहों ने वो गजल पहले, सुनाई शोख निगाहों ने वो गजल पहले। तुझे सलाम करे उठ के किस तरह हसरत, तुझे सलाम करे उठ के किस तरह हसरत। तू आया देर से और आ गई अजल पहले, अजल कहते हैं मौत को। अब शेर सुने। तुझे सलाम करे उठ के किस तरह हसरत, तू आया देर से और आ गई अजल पहले। अगर फकीर से मिलना है तो संभल पहले, अमीर बन के न जा, पैरहन बदल पहले। इस गजल के शायर थे जनाब अजीत सिंह हसरत। कल एक और शायर की एक और गजल सुनिए हमारी जुबानी। Please feel free to forward this ghazal to anybody who you think needs a daily dose of beauty. Copyright owned by the Shire. Har roz ek ghazal se isko kare salaam, khushboo hai ye adab ki, Urdu hai iska naam.